मेरा नाम मुनीर अली है और मेरी बच्ची का नाम उर्वा बतूल है। पेशे के लिहाज से मैं एक मजदूर आदमी हूँ और मेरी बच्ची को पैदाशी तौर पे सुनने का मसला था और हमारा ताल्लुक नाशा सिंध के देहाती इलाके से। मैंने बच्ची को मुख्तलिफ डॉक्टरों को दिखाया और डॉक्टर हजरात 30 लाख रुपए मांग रहे थे इसके ऑपरेशन के लिए, जो मैं अफोर्ड नहीं कर सकता था। यहाँ गिम्स अस्पताल में मेरी बच्ची का इलाज फ्री में हुआ है और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ ट्रांसपेरेंट हैंड्स और गिम्स अस्पताल वालों का, जिनके ताउन से मेरी बच्ची का इलाज बिल्कुल फ्री में हुआ है। Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.